पुराने वक्तों की बात है एक मुल्क का बादशाह बहुत ही नराला था जो मुख्तलिफ तरह के मुकाबले करवाया करता था एक बार तो बादशाह ने ऐलान कर दिया कि पूरे मुल्क में देखो सबसे बड़ा बेवकूफ कौन है इसको मैं अपने खास तोहफे से नवाजूंगा अब सब लोगों ने अकलमंदी के मुकाबले तो सुने थे मगर किसी ने बेवाकूफी का मुकाबला न सुना था सब लोग तो में थे लेकिन बहरहाल बादशाह का हुक्म था इसको पाया तकमील तक पहुँचाना थाबले में अजीब अजीब बेवकूफ आते थे अपने अपने कर्तव्य दिखाते अपने अपनी अपनी बातें बताते और वजीर इन सब का टेस्ट लेते थे टेस्ट करते करते उन्हें एक ऐसा बंदा मिला जिससे बड़ा बेवकूफ पूरे मुल्क में नहीं था इसे बादशाह सलामत के सामने लाकर खड़ा कर दिया गया कहा गया बादशाह सलामत ये हमारे मुल्क का सबसे बड़ा बेवकूफ है बादशाह ने कहा चेक कर लिया है वजीर ने जवाब दिया जी बादशाह सलामत चेक कर लिया है बादशाह ने अपने सोने जो हरा ऐसी भरा हुआ माला उतारा और बेवकूफ को पहना दिया बेवकूफ बड़ा खुश होकर घर आया अभी थोड़े ही दिन गुजरे थे कि बादशाह बीमार हो गया बेवकूफ को पता चला कि बादशाह सलामत बड़े बीमार हैं। बेवकूफ ने इरादा किया कि मैं बादशाह के पास चलता हूँ और बादशाह की तबीयत के बारे में मालूम करता हूँ बेवकूफ बादशाह के पास आया और कहने लगा बादशाह सलामत आपका सुना है आप बड़े बीमार हो गए हैं बादशाह ने कहा बस अब तो इस जहाँ को छोड़ कर जा रहा हूँ बेवाकूफ ने कहा अच्छा आप कहीं और जा रहे हैं मजीद कहने लगा कहाँ जा रहे हैं इसको ये भी नहीं पता था कि मरना भी होता है तो बादशाह कहता है मैं इस दुनिया को छोड़कर दूसरी दुनिया में जा रहा हूँ बेवाकूफ ने कहा अच्छा तो बादशाह सलामत इधर मैं देखता हूँ की आपके बड़े बड़े महल है जिधर जा रहे हैं उधर मकान बना लिया तो बादशाह कहता है नहीं उधर तो मैंने झोंपड़ी भी नहीं बनाई बेवाकूफ ने कहा अच्छा बादशाह सलामत मैं देखता हूँ कि आपके पास बहुत पैसे हैं। बड़ा माल है आप तो बांटते भी सोना है सोने के जौहरात के ढेर लगे हुए हैं आपके पास जिधर जा रहे हैं उधर पैसे भजवा दिए बादशाह कहता है मैंने तो वहाँ फूटी कोड़ी भी नहीं भजवाई फिर इस बेवाकूफ ने कहा अच्छा बादशाह सलामत मैं देख रहा हूँ आपके आस पास बड़े खादम खादमाए कनीजे और गुलाम है हर तरफ आपके खिस्मत गार हैं जिधर जा रहे हैं उधर कुछ गुलाम कनीजे खाद्मे भजवाई नहीं बादशाह कहता है उधर तो कोई खादम नहीं होगा इस बेवकूफ ने वो माला उतारा और बादशाह के गले में पहना दिया आपको पता है आप कहीं और जा रहे हैं आपको पता है इस दुनिया से आप किसी और दुनिया में जा रहे हैं ना घर बनाया ना पैसे भजवाए न में भजवाई आखिर करोगे क्या वहाँ जाकर बेवकूफ की यह बात सुनकर बादशाह तो क्या सब वजीर मशीर हैरान हो गए और आज देखे हम दुनिया का माल जमा करने में लगे हुए हैं ये पता होने के बावजूद के अगले जहान में ये दुनिया का माल हमारे किसी काम नहीं आना इसीलिए बेहतर है कि दुनिया के साथ आखिरत की तैयारी को भी तरजीह दें अल्लाह दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दुनिया के साथ साथ आखरत की तैयारी करने की तोफीक ताफरमाए और आखरत के अंदर अपना घर खजाना और जिस तरह बेवकूफ़ ने कहा कि वहाँ कोई चीज़ भजवाई है अपने नमाजे रोजे और नेक माल से वहाँ कोई चीज़ भजवाने की तोफ़ी का ताफरमाए अल्लाह तम सबको दीने हक पर चलने वाला बनाए अल्लाह तुआ है कि अल्लाह ते पांच वक्त का नमाजी बनाए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए इजाजत दीजिए अल्लाह हाफिज